हेलो दोस्तों, तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे सीओ कफ टैबलेट के बारे में। तो बेसिकली अगर हम बात करते हैं इस कंपोजिशन के, तो इसमें हमारे पास पीसीएम, फ्रेन, गुआफिनसन और साथ में सिट्राजिन और साथ में एम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड देखने को मिलता है। अगर हम बात करते हैं इसके यूज़ की, तो बेसिकली इसको हम यूज़ कर सकते हैं अगर किसी को बुखार है, छींकें आ रही हैं, जुकाम है और साथ में खांसी आ रही है, तो इस केस में यूज़ कर सकते हैं। अगर डोज की बात करें तो इसको हम ट्वाइस ए डे आफ्टर मील ले सकते हैं और डॉक्टर की सलाह के अकॉर्डिंग ही लेना है।